ये क्या कर रहे हो तुम? बिस्तर में लटा के वो तुझे लोरी सुनाने वाला है। भोसड़ी की दिखाई नहीं दे रहा क्योंकि सास भी कभी बहू थी। प्रोग्राम तेरे साथ शुरू होने वाला है। अरे अभी तो सिर्फ देख रहे हैं, करेंगे बाद में। क्योंकि अभी तक गुब्बारे वाले भैया ने डिलीवरी ही नहीं दी। Manforce cocktail condoms. Taste the flavor. अब तो चस्का लग गया है तुम्हारे सामने। ये तो रोज मेरे ही सामने करते हैं। मेरे देश की धरती सोना उगले उगले हीरे मोती वाला भारत अब मेरे देश की बेटी लौड़ा निगले निगले बन के गोड़ी वाला भारत बन गया है। कोई फच नहीं है, तुम्हारा वहम है। तुम्हारी तसल्ली के लिए मैं एक मलहम लिख देता हूँ, रोज आना रात को सोने से पहले लगा दे। तो इसका मतलब आज के बाद रोज कार्रवाई मलहम लगाने के बाद होगी, क्योंकि डॉक्टर का दिया हुआ मलहम लगा डाला तो लाइफ जिंगा लाला। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। हम करके बताते हैं, ठीक है? और आप ध्यान से सुनिएगा, जब प्रॉब्लम का पता लग जाए तो आप दवाई लिख दीजिएगा। ये कोई वजह है जो तू सबको सुनाना चाहता है? ओ भाई मजाक हो रहा है, ये मजाक। ऐसे में बड़ा सख्त लौंडा हूं। ओ भाइयों, मैं सेक्सिंग समस्याओं का इलाज करता हूँ, सेक्स नहीं करवाता हूँ। ये मेरी रोजी रोटी है। अब तेरी रोजी नाम के चूल्हे पे ठरक नाम की रोटी बनेगी भोसड़ी के। लेकिन यार यहाँ में पिघल गया। अरे डॉक्टर साहब आवाज आई? नहीं। डॉक्टर की शक्ल को देख के लग रहा है कि डॉक्टर का तो हाय पसीना छूट गया। अब तो चस्का लग गया है। तो अब आप ही करके देख लीजिए ना। पहले वो तेरी आवाजें नहीं सुनना चाहता था, तुमने उसको जबरदस्ती आवाजें सुनाई और आवाजें सुना सुना के उसका पसीना निकाल दिया और अब उसको अपनी गाड़ी की टेस्ट ड्राइव लेने के लिए बोल रहा है। भोसड़ी के तू इंसान है या हाथी का लौड़ा? अरे कहना क्या चाहते हो? एक बात बोलूं? बोलो। तेरा पति चूतिया है। ये बात सिर्फ तू ही नहीं बोल रहा, इस वीडियो को देखने वाला हर शख्स यही बात बोल रहा है कि वो चूतिया है। इस बात के ऊपर 64 मुट्ठों की सलामी बनती है। पहले उसने मेरे सामने तुझे पेला और फिर तुझे मेरे पास छोड़ गया पेलने के लिए साला। अब तो चस्का लग गया है। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। 20,000 निकाल जल्दी से। 20,000? 20,000। 10,000 तेरे और 10,000 उसके, तुम दोनों ने बताया मुझे। कहानी में ट्विस्ट, मनी मेक्स मी स्ट्रॉन्गर। अब तो डॉक्टर के लौड़े लगेंगे। क्यों हिला डाला ना? चल अब फटाक से निकाल। मतलब तू उसकी बीवी नहीं है? नहीं, आई एम अ प्रोस्टिट्यूट। एक काम कर, अपने डॉक्टरी का सर्टिफिकेट का लौड़ा बना के अपनी गाड़ी में घुसा ले। दोबारा किसी भी गाड़ी की टेस्ट ड्राइव करने से ये पता लगा लेना कि वो गाड़ी किराए की है या फिर चोरी की। खैर, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट करना। सेगमेंट आपको इस वीडियो की कौन सी लगी और यहाँ स्क्रीन पे एक छोटा सा गोला आ रहा है, उसकी तुम चाहे टेस्ट ड्राइव लो या फिर उसके साथ हेरा फेरी करो, मुझे नहीं पता, बस दबा देना। मुझे अभी स्काई डाइविंग के लिए जाना है। लेबरगिनी गाड़ी का क्या भाव चल रहा है आजकल? सोच रहा हूँ 10-15 किलो खरीद ही लूं।